नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। आप रहें आबाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और आनंदित रहें। आज एक खांसी के लिए एक छोटा सा फार्मूला और नोट कर लीजिए। कॉपी पेन निकालिए और लिख लीजिए। आपको 4 चीज़ें लेनी है और शुगर वालों को 3 चीज़ें लेनी है। नोट कीजिए। 100 ग्राम काकड़ी सिंगी, 100 ग्राम काली मिर्च और 100 ग्राम मग पीपली और 100 ग्राम मिश्री धागे वाली। इन 4 चीज़ों को आप अच्छी तरह पीस लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए। पाउडर बना करके रात को सोते समय 1 चम्मच शहद के साथ, 1 चम्मच ये पाउडर, 1 चम्मच शहद, दोनों को अच्छी तरह मिक्स करके और रात को सोते समय उसको खा लीजिए, चाट लीजिए या खा लीजिए। और जिनको शुगर है वो सिर्फ 3 चीज़ें लेंगे, इसमें से मिश्री निकाल देंगे। 3 चीज़ों का पाउडर बना करके 1 चम्मच रात को सोते समय शहद के साथ 1 चम्मच शहद लेकर के उसमें मिला करके खा लीजिए। और बच्चों को आधा चम्मच शहद और आधा चम्मच पाउडर मिला करके आप दीजिए। इससे कितनी भी क्रोनिक खांसी है वो ठीक हो जाएगी। और इस प्रयोग को आप आज से शुरू कर दीजिए, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम है, नज़ला हो जाता है, जुखाम हो जाता है, जुखाम के बाद फिर खांसी हो जाती है। और खांसी ज़्यादा देर कफ जो है शरीर में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि वो फेफड़ों को नुकसान करती है। जब फेफड़ों को नुकसान होता है तो पूरे शरीर के ऊपर उसका प्रभाव पड़ता है। इसलिए ये बहुत अच्छा फार्मूला है, इसको प्रयोग कीजिए। दोबारा फिर मैं रिपीट करता हूँ, 4 चीज़ें हैं, शुगर वालों के लिए 3 चीज़ें हैं। 100 ग्राम काकड़ी सिंगी, 100 ग्राम काली मिर्च और 100 ग्राम मग पीपली और 100 ग्राम मिश्री धागे वाली। इसको पाउडर बनाना है और आप इसको प्रयोग कीजिए। आपकी खांसी बिल्कुल परफेक्ट और फिट रहेगी और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, फ़ायदा ही फ़ायदा है। आपको खांसी नहीं भी है तो भी आप रात को सोते समय एक बार ले, ताकि आपके फेफड़े के अंदर जो भी कोई बलगम है, फेफड़े में जाम है, क्योंकि सर्दी है, सर्दी में जो है ये चीज़ें बहुत ही अमूल्य और कीमती है। इस प्रयोग को आप कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संगत तक पहुँचाइए, ताकि सब लोग इसका फ़ायदा ले सके, सब स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, आनंदित रहें। यही आप सब के लिए हमारी दुआएं हैं। नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब।